बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम टू यू ऑल माय डियर स्टूडेंट्स। आई होप यू ऑल आर डूइंग वेल एंड आल्सो टेकिंग इंटरेस्ट इन योर स्टडीज। हियर इज योर टीचर सबा अख्तर, मास्टर ट्रेनर एंड लेक्चरर ऑफ बायोलॉजी, एंड आई एम गोइंग टू प्रेजेंट दिस लेक्चर फ्रॉम द प्लेटफॉर्म ऑफ आर्मी पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज। डियर स्टूडेंट्स, अवर चैप्टर नंबर 17 नर्वस कोऑर्डिनेशन इज कंटिन्यूड, एंड द टॉपिक व्हिच वी आर गोइंग टू स्टडी टुडे is sensory receptors and their working, and this topic is taken from class second year. So before starting our topic, what are the objectives of today? At the end of the lecture, you will be able to define the term receptor, describe sensory receptors and their working, elaborate olfactory receptors, taste receptors and sensory receptors in human skin. So let's start our topic and study one by one all these receptors. Sensory receptors and their working. The body must detect what is occurring inside and outside the body and is performed by sensory receptors. But our body में body की internal environment में और body की external environment में जो भी changes आ रही होती हैं वो कुछ खास तरह के sensory receptors detect उसको कर सकते हैं, ठीक है। तो अब हम ये receptors के बारे में पढ़ेंगे कि कौन से receptors कौन सी changes को डिटेक्ट करते हैं, ठीक है। सबसे पहले है ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर्स। द स्मेल और ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर्स आर केमोरिसेप्टर्स स्टिमुलेटेड बाय केमिकल्स डिसॉल्व इन लिक्विड्स। स्मेल रिसेप्टर्स या ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर्स जो होते हैं ये केमोरिसेप्टर्स होते हैं, और ये लिक्विड्स में मौजूद जो केमिकल्स डिसॉल्व होते हैं उससे ये स्टिमुलेटेड होते हैं। The olfactory organs which contain the olfactory receptors are present in the upper part of the nasal cavity. But olfactory organ, जैसे कि इनमें क्या मौजूद होते हैं, olfactory receptors मौजूद होते हैं, और ये हमारे nasal cavity के upper part में होते हैं। Nose जैसे हमारा एक organ है जो क्या कर रहा है, smell को detect कर रहा है, तो इसमें क्या मौजूद होते हैं, olfactory receptors मौजूद होते हैं nasal cavity के upper part में। The olfactory receptors the olfactory receptor cells are neurons, but olfactory receptor cells जो होते हैं ये neuron ही होते हैं। These cells are surrounded by columnar epithelial cells having cilia at the distal ends. But इन cells के around क्या होते हैं, columnar epithelial cells होते हैं जिसके around क्या होते हैं, distal end पे बहुत सारे cilia होते हैं, छोटे छोटे से hair like projections होते हैं। As you can see in the diagram, देखें यहाँ पे आपको नजर आ रहा है, these are the cilia, ठीक है। तो ये distal ends पे क्या होते हैं, cilia होते हैं, columnar epithelial cells होते हैं, और columnar epithelial cells के distal ends पर cilia होते हैं। Chemicals that stimulate the olfactory receptors enter the nasal cavity as gases. But अब वो chemicals जो olfactory receptors को stimulate करते हैं वो nasal cavity में as gases enter होते हैं, gases की form में enter होते हैं ये chemicals. They must dissolve at least partially in the watery fluid that surround the cilia before they can detect it. और बेटा ये जो chemicals होते हैं, जो gases form में होते हैं, ये हमारे nose में मौजूद जो fluid है, जो mucus है, उसमें dissolve हो जाते हैं, ठीक है। cilia के around जो mucus होता है उसमें ये dissolve हो जाते हैं detection से पहले, और उसके बाद ये detect किए जाते हैं कि smell कैसी है, बुरी है या अच्छी है, या स्मेल की जो सेंसेशन है हम वो फील कर पाते हैं, ठीक है। नाउ कम टूवर्ड्स द टेस्ट रिसेप्टर्स। टेस्ट रिसेप्टर का क्या काम होगा, डिफरेंट जो हमारे टेस्ट है, सॉर सॉल्टी बिटर एंड स्वीट, ये इन टेस्ट को पहचानते हैं, रिकग्नाइज करते हैं टेस्ट रिसेप्टर्स। टेस्ट रिसेप्टर्स के बारे में क्या लिखा है, टेस्ट बर्ड्स अकर प्राइमरली ऑन द सर्फेस ऑफ द टंग एंड आर एसोसिएटेड विद टाइनी elevations called papillae. But taste buds जो होते हैं ये हमारी पूरी टंग के ऊपर होते हैं, और छोटी छोटी सी elevations होती हैं जो अंदर की तरफ जा रही होती हैं, इन elevations को हम कहते हैं papillae, ठीक है। Each taste bud include a group of modified epithelial cell the taste cells. But हर जो taste bud होता है, देखें taste bud में क्या था, ये टंग के ऊपर मौजूद होते हैं, और इनके अंदर ये टेस्ट बर्ड में क्या होता है, छोटी छोटी सी प्रोजेक्शंस होती हैं जिसको हम कहते हैं पेपिलाए, ठीक है। अब जो हर टेस्ट बर्ड है उसमें बहुत सारे एपिथेलियल सेल्स मौजूद होते हैं, और इन एपिथेलियल सेल्स को हम क्या कहते हैं, टेस्ट सेल्स कहते हैं, ठीक है। टेस्ट बर्ड्स क्या थे, ऊपर की तरफ उभरे हुए थे, पेपिलाए बना रहे थे, और ये जो टेस्ट बर्ड्स होते हैं
इनके अंदर कुछ मॉडिफाइड एपिथेलियल सेल्स होते हैं जिनको हम कहते हैं टेस्ट सेल्स, विच फंक्शन एज रिसेप्टर्स। बेटा ये रिसेप्टर्स का काम करते हैं, जो भी जायका हम फील कर पाते हैं वो इन टेस्ट सेल्स की वजह से कर पाते हैं। द टेस्ट बर्ड हैज एन ओपनिंग द टेस्ट पोर ऑन इट्स सर्फेस। बेटा जो टेस्ट बर्ड है इसकी इसके टेस्ट जो बर्ड है इसमें एक ओपनिंग भी होती है जिसको हम कहते हैं टेस्ट पोर। ठीक है, एक छोटा सा सुराख होता है, एक छोटी सी ओपनिंग होती है टेस्ट बर्ड में जिसको हम कहते हैं टेस्ट पोर। टाइनी प्रोजेक्शंस कॉल्ड टेस्ट हेयर प्रोट्रूड फ्रॉम आउटर एंड ऑफ टेस्ट सेल एंड जस्ट प्रोट्रूड थ्रू द टेस्ट पोर। बेटा जो टेस्ट पोर होते हैं इसके सरफेस भी होते हैं टेस्ट बर्ड की। अब छोटी छोटी सी प्रोजेक्शंस होती हैं जिसको हम कहते हैं टेस्ट हेयर। ये आउटर जो एंड होता है टेस्ट सेल का वहां से ये निकलती हैं और बिल्कुल टेस्ट पोर तक जाती हैं, अंदर तक ये जाती हैं। ठीक है, देयर आर फोर प्राइमरी टेस्ट सेंसेशंस। बेटा चार तरह की प्राइमरी जो टेस्ट सेंसेशंस हैं वो चार तरह की हैं। कौन कौन सी हैं? स्वीट, सॉर, सॉल्टी एंड बिटर, विच आर सिचुएटेड एट वेरियस रीजन ऑन द टंग। ऑल द फोर रीजन्स ओवरलैप एट सर्टन प्लेसेस। बेटा ये जो चारों रिसेप्टर्स होते हैं या चारों जो टेस्ट हैं हमारे पास, ये डिफरेंट टंग के डिफरेंट रीजन पे ये रिकोगनाइज किए जाते हैं, डिफरेंट टंग के रीजन पे ये सिचुएटेड होते हैं और ये जो चारों हैं ये एक दूसरे पर ओवरलैप भी करते हैं। मतलब सर्टन प्लेसेस पे ऐसा होता है कि ये सारे ही रिसेप्टर्स मौजूद होते हैं। ओके, हेयर इन द डायग्राम एज यू कैन सी कि देखें ये आपके पास टेस्ट बर्ड पोर दिखाया गया, पूरा मतलब ये टेस्ट बर्ड दिखाया गया। ठीक है, ऊपर देखें दिस वन ओपनिंग है जिसको हम कहते हैं टेस्ट पोर। यहाँ से कोई भी केमिकल फूड केमिकल जो है जैसे ही हमारे हम लोग उसको खाएंगे तो वो जबान पे रखेंगे ना, तो देखें यहाँ पे ये अंदर की तरफ आपको प्रोजेक्शंस नजर आ रही हैं, ये इसमें चले जाएगा टेस्ट जो है सिग्नल्स, मतलब इसमें जाएंगे और देन ये नर्व जो है वो टेस्ट जो नर्व है वो इसको ब्रेन तक लेके जाएगा और फिर ब्रेन के थ्रू हम रिकग्नाइज कर पाएंगे कि ये टेस्ट कौन सा था, बिटर था, सॉल्टी था, स्वीट था या सॉर था। ठीक है, नाउ सेंसरी रिसेप्टर्स इन ह्यूमन स्किन। द डर्मिस ऑफ द स्किन कंटेन रिसेप्टर्स ऑफ टच, प्रेशर, टेम्परेचर एंड पेन। बेटा जो हमारे स्किन की डर्मिस है, एक देखिए ऊपर वाली लेयर है, एपिडर्मिस है, देन डर्मिस है, तो जो डर्मिस है उसमें कुछ रिसेप्टर्स मौजूद होते हैं। ये रिसेप्टर हमारे कौन कौन से होते हैं? टच के रिसेप्टर भी मौजूद होते हैं हमारी स्किन में, प्रेशर के भी होते हैं, टेम्परेचर के भी होते हैं और पेन के भी होते हैं, और इन्हीं बिहाफ पे इनका इनके डिफरेंट नाम है, इनकी फंक्शनिंग के बिहाफ पे इनके डिफरेंट नाम है। मेसेंजर्स कॉर्पस्कल एंड मार्कल डिस्क आर टच रिसेप्टर। बेटा टच रिसेप्टर में आते हैं मेसेंजर कॉर्पस्कल एंड मार्कल डिस्क। दीज कंसिस्ट ऑफ स्मॉल ओवल मैसेज ऑफ लैटेंट कनेक्टिव टिश्यूज टिश्यू सेल्स। बेटा ये जो मैसेंजर कॉर्पस्कल है और मार्कल डिस्क है ये छोटे छोटे से होते हैं, ओवल मैसेज होती हैं फ्लैटेंड कनेक्टिव टिश्यूज की, जैसे एग थोड़ा सा ओवल शेप का होता है तो ये ओवल सी मैसेज होती हैं फ्लैटेंड कनेक्टिव टिश्यूज की। टू और मोर सेंसरी नर्व फाइबर्स ब्रांच इनटू ईच कॉर्पस्कल। बेटा हर कॉर्पस्कल में सेंसरी नर्व फाइबर्स जो होते हैं उनकी ब्रांचेज होती हैं, दो या दो से ज्यादा हो सकती हैं। ठीक है, मैसेंजर कॉर्पस्कल आर स्पेशली न्यूमरस इन द लिप्स, फिंगर टिप्स, पाम एंड सोल। बेटा ये जो टच रिसेप्टर होते हैं ये कहाँ पे ज्यादातर होते हैं? ये ज्यादातर हमारे लिप्स में होते हैं, फिंगर टिप्स में होते हैं, उंगलियों की जो आपकी पोर है फिंगर टिप्स यहाँ पे होते हैं, आपकी पाम में हथेली में बहुत होते हैं और सोल में, पाँव का जो निचले वाला नीचे वाला हिस्सा है सोल वहां पे बहुत ज्यादा होते हैं। पेसिनियंस कॉर्पस्कल आर ऑल्सो इनकैप्सुलेटेड नर्व एंडिंग्स प्रेजेंट इन द फैटी लेयर डीप इन टू द स्किन। बेटा पेसिनियंस कॉर्पस्कल जो होते हैं ये इनकैप्सुलेटेड नर्व एंडिंग्स हैं, मतलब ये फैटी लेयर के अंदर कवर्ड होते हैं और डीप इनसाइड द सेल होते हैं। दे आर कंसर्न विद द सेंसेशन ऑफ प्रेशर, और बेटा ये प्रेशर को फील कर सकते हैं। रिसेप्टर्स फॉर टच एंड प्रेशर आर ऑल्सो कॉल्ड मिकैनो रिसेप्टर्स। बेटा टच और प्रेशर के रिसेप्टर्स को हम मिकैनो रिसेप्टर्स भी कहते हैं। टच के कौन से थे? मैसेंजर कॉर्पस्कल थे और मार्कल डिस्क थे, और पेसिनियंस कॉर्पस्कल किसके रिसेप्टर्स थे? ये थे आपके पास प्रेशर के। ठीक है, तो ये जो रिसेप्टर्स हैं टच और प्रेशर के,
इनको हम मिकेनोरिसेप्टर भी कहते हैं। स्किन ऑल्सो हैज कोल्ड एंड हीट टेम्परेचर टू डिटेक्ट द टेम्परेचर वेरिएशन। बेटा हमारी स्किन में हीट रिसेप्टर भी मौजूद होते हैं और जो डिफरेंट टेम्परेचर में जो वेरिएशंस आती हैं उनको डिटेक्ट कर पाते हैं। जैसे सर्दियों में टेम्परेचर कम हो जाता है, हमें सर्दी लगती है, और समर सीजन में जब टेम्परेचर बढ़ जाता है तो हमें गर्मी लग रही होती है। तो ये जो हीट रिसेप्टर्स हैं ये हमारी स्किन में मौजूद होते हैं, ये भी होते हैं। हीट या कोल्ड जो रिसेप्टर हैं ये भी स्किन में मौजूद होते हैं जो टेम्परेचर को डिटेक्ट कर पाते हैं। पेन रिसेप्टर्स आर टेक्निकली कॉल्ड नोसीसेप्टर्स। बेटा जो पेन रिसेप्टर्स होते हैं उनको कहा जाता है नोसीसेप्टर्स। पेन रिसेप्टर्स आर लोकेटेड एट द टॉप ऑफ द स्किन इन द एपिडर्मिस एरिया टू डिटेक्ट पेन। बेटा जो पेन रिसेप्टर्स हैं ये स्किन के बिल्कुल टॉप पे होते हैं, एपिडर्मिस में होते हैं, और ये पेन को, अब जो दर्द होता है, दर्द की सेंसेशन को ये फील कर सकते हैं। दीज रिसेप्टर्स आर फ्री नर्व एंडिंग्स। ये जो रिसेप्टर्स होते हैं ये फ्री नर्व एंडिंग्स होते हैं दैट रेस्पॉन्ड टू केमिकल रिलीज बाय डैमेज टिश्यूज और एक्सेस स्टिमुलाय ऑफ हीट और प्रेशर। जब कोई भी टिश्यू डैमेज हो जाता है किसी भी एक्सीडेंट ट्रॉमा की वजह से या कोई वाउंड हो गया, तो वो वहां से जो केमिकल्स रिलीज होते हैं वो केमिकल्स जो है फ्री नर्व एंडिंग्स उसको डिटेक्ट कर पाती हैं। ठीक है, उन केमिकल्स को ये रेस्पॉन्ड करते हैं। दीज रिसेप्टर्स आर वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड थ्रू आउट द स्किन एंड इंटर टिश्यू एक्सेप्ट इन द टिश्यू ऑफ ब्रेन। ये जो रिसेप्टर्स होते हैं ये हमारी पूरी स्किन के ऊपर फैले होते हैं, डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं। जो हमारे इंटरनल बॉडी के ऑर्गन्स हैं, इंटरनल जो टिश्यूज हैं वहां पे भी ये मौजूद होते हैं, लेकिन जो ब्रेन के टिश्यूज होते हैं बेटा ये ब्रेन के टिश्यूज में मौजूद नहीं होते। नोसीसेप्टर्स जो हैं ब्रेन के टिश्यूज में नहीं मौजूद होते। नाउ हेयर इज द फिगर ऑफ ऑल दीज रिसेप्टर्स विच वी हैव स्टडी टूडे। बेटा लुक एट दिस डायग्राम, देखें दिस वन इज द एपिडर्मिस और ये जो लोअर है ये डर्मिस होती है। अब देखें डिफरेंट टाइप ऑफ रिसेप्टर्स आर प्रेजेंट इन द स्किन, ठीक है, एपिडर्मिस और डर्मिस में। मेसेनर कॉर्पस्कल है, ये टच के रिसेप्टर्स होते हैं, टच की सेंसेशन हमें फील होती है इनकी वजह से। पैसिनियर कॉर्पस्कल है, इनकी वजह से बेटा प्रेशर की सेंसेशन फील होती है बिकॉज दे कैन डिटेक्ट प्रेशर। और रूफनी एंडिंग्स है, ये भी बेटा प्रेशर को डिटेक्ट कर पाते हैं। ठीक है, नाउ हेयर आर दी फ्री नर्व एंडिंग्स। ये वाली बेटा फ्री नर्व एंडिंग्स जो होती हैं ये पेन को, हीट को और कोल्ड को डिटेक्ट कर पाते हैं ये रिसेप्टर्स। मतलब टेम्परेचर में कोई भी चेंज आती है विंटर या समर सीजन में, और पेन रिसेप्टर जैसे नोसीसेप्टर्स हैं तो ये पेन को भी डिटेक्ट कर पाते हैं, हीट को भी और कोल्ड को भी। नाउ मार्कल डिस्क, मार्कल डिस्क भी बेटा क्या है, दीज आर दी मार्कल डिस्क। और मार्कल डिस्क का फंक्शन क्या होता है, ये टच रिसेप्टर्स होते हैं, ठीक है ना, टच की सेंसेशन को हम फील कर पाते हैं। ठीक है, क्रॉस एंड अबव जो होते हैं ये भी बेटा टच के होते हैं, टच रिसेप्टर्स होते हैं। रूट हेयर प्लक्सेस ये भी टच रिसेप्टर्स होते हैं, हेयर इट इज। ठीक है, सो दीज ऑल आर द रिसेप्टर्स विच आर डिस्ट्रीब्यूटेड वाइडली थ्रू आउट द स्किन और डिफरेंट एरियाज ऑफ आर बॉडी। हेयर इज अनदर फिगर, देखें सेम वही सारे रिसेप्टर्स हैं। ये जो ब्लू कलर है, दिस वन एंड दिस वन, दीज आर द टेम्परेचर रिसेप्टर्स जो टेम्परेचर को डिटेक्ट कर पाते हैं। और रेड वाले जो है बेटा ये वाला और ये वाला, मार्कल डिस्क, मेसेनर्स और हेयर फॉलिकल रिसेप्टर, ये टच की फीलिंग समय हमें, मतलब टच अगर कोई करे तो फील होता है बिकॉज ऑफ दिस दीज रिसेप्टर्स, टच रिसेप्टर्स हैं। और ये जो लाइट ग्रीन जो है ये है वाइब्रेशन का रिसेप्टर, ठीक है। और ये जो मरून कलर का है रूफनिस कॉर्पस्कल, ये बेटा स्ट्रेच का रिसेप्टर्स है। फाइन, तो ये सारे रिसेप्टर्स जो है ये अपना स्पेसिफिक फंक्शन परफॉर्म करते हैं और डिफरेंट बॉडी के एरिया में या रीजन्स में ये मौजूद होते हैं, जो हमें हेल्प करते हैं कि हम अपनी एनवायरमेंट को रेस्पॉन्स कर सकें। फाइन, सो इट वॉज ऑल अबाउट टुडेज लेक्चर। इफ यू आर फीलिंग एनी कन्फ्यूजन यू मे आस्क इन कमेंट सेक्शन। बेटा टेक अ गुड केयर ऑफ योर सेल्फ एंड योर फैमिली एज वेल, रिमेंबर मी इन योर प्रेयर्स। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।